आज मिला मुझे ऑफिस से ये इतना प्यारा सा गिफ्ट। हमारे ऑफिस में ना समर और विंटर्स में गिफ्ट मिलते ही रहते हैं। तो ये देखो आज हमें मिला ये ट्रैवलिंग बैग, जिसे ना आप ऐसे अटैची भी बना सकते हैं और ये बैग भी है। ये देखो इसमें एक इतनी बड़ी सी जिप जिसे खोला और ये अंदर से आपका जैसे ट्रैवलिंग बैग में होता है ना, सेम वैसी बेल्ट वेल्ट लगी है कि आप इसमें कपड़े रखें और फिर बेल्ट लगा दे ताकि कपड़े गिरे नहीं। और इसके अंदर एक पॉकेट भी थी। इतना स्पेशियस है ये बैग। और फिर एक बैक साइड में भी इसके जिप है जिसमें कि ना लैपटॉप रखने का स्पेस है और ये बहुत ज़्यादा स्पेशियस था। तो अब मैं जब भी घर जाती हूँ ना, मैं तो इसी बैग को लेके जाऊँगी। और ये देखो पीछे थी एक सीक्रेट पॉकेट। मुझे तो ये गिफ्ट सच में बहुत पसंद आया। आप भी मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये गिफ्ट कैसा लगा।